राजस्थान की एक छोटी सी बच्ची की निर्मम हत्या ने पूरे देश को हिला दिया। ये क्रूरता हमारे समाज के काले सच को उजागर करती है। परिवार आज भी इंसाफ का इंतजार कर रहा है, लेकिन सिस्टम की धीमी गति ने उनकी आशाओं को तोड़ दिया है। ये केस हमारी न्याय प्रणाली की खामियों को गांव वाले अब खुद ही सड़कों पर उतर आए हैं, मांग रहे हैं त्वरित न्याय। ये लड़ाई सिर्फ एक परिवार की नहीं, पूरे समाज की है। अगर हम चुप रहे तो ये क्रूरता फिर से होगी। आइए एकजुट होकर इस लड़ाई में शामिल हो और न्याय की मांग करें।